हेलो एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर जयकिरण शुक्ला है और मैं रेनबो चिल्ड्रन हॉस्पिटल में पीडियाट्रिक डॉक्टर के तौर पे पिछले 4 वर्षों से अपनी सेवा दे रहा हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मौसम चेंज हो रहा है और ठंड बढ़ रही है, तो इसलिए अपना बचाव करके रखें, क्योंकि रोकथाम ही सर्वोत्तम उपाय है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ठंडी में अनावश्यक रूप से बाहर घूमना नहीं चाहिए, तो आप लोग बाहर बिना मतलब के न घूमें, ठंड से बचाव करें। अपने बच्चों को भी यही समझाएँ। पानी जो है गुनगुना पिया करिए और मौसम के अनुसार जो है उचित कपड़े पहनें। इसके बाद भी यदि आप लोगों को ठंड लग जाती है, जैसे नाक जाम होना, छींक आना, ज़्यादा खांसी आना, सर दर्द होना, बुखार इत्यादि हो जाता है, तो आप आकर हमें हॉस्पिटल पे अवश्य संपर्क करें। धन्यवाद।